आज का प्रश्न है, रिमोट कंट्रोल में कौन सी तरंगें उपयोग में लाई जाती है। पहला ऑप्शन है सूक्ष्म तरंगें, दूसरा ऑप्शन है पराबैंगनी तरंगें, तीसरा ऑप्शन है अवरक्त तरंगें और चौथा ऑप्शन है दृश्य प्रकाश तरंगें। तो इसका सही आंसर है हमारा अवरक्त तरंगें। यानी कि अवरक्त तरंगें जो होती है उनका उपयोग हम रिमोट कंट्रोल में करते हैं। अब रिमोट कंट्रोल किसी के भी हो सकते हैं।